हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने ओबीएस स्टूडियो माइक को कैसे सेट कर सकते हैं। अगर इसमें कोई भी हिसिंग साउंड आता है अब मैं उसे रिमूव करके दिखाऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ। सबसे पहले आपको आ जाना है एडवांस ऑडियो प्रॉपर्टीज़ में। फिर इसमें जाके आपको यहाँ पे 90 है तो 100 कर लेना है, जिससे कि आपका आवाज़ जो है सही आएगा। इसमें क्लोज कर देना है, फिर जाना प्रॉपर्टीज में से, तो आपको कर लेना सेट। मैं जो माइक यूज़ कर रहा हूँ, फिर आपको यहाँ आ जाना सेटिंग में। ओपन हो रहा है सेटिंग। ओपन होने के बाद आपको ऑडियो में आ जाना है। ऑडियो में आ जाने के बाद ये जो सेटिंग है सब आप कर लें। माइक में जो यूज़ कर रहा हूँ वो ये, इसके आप क्लोज करें। फिर मैं आ जाता हूँ फिल्टर में। मैं जितने फिल्टर ऐड करके रखा हूँ, ये सारे फिल्टर ऐड करने के बाद आपको कोई भी हिसिंग साउंड नहीं आने वाला। इसमें सारे फिल्टर रिमूव करता हूँ, फिर आप हमारे वॉइस को देखिएगा। मैं सारे फिल्टर रिमूव कर चुका हूँ, अब आप मेरे वॉइस को सुन सकते हैं। कैसा कमेंट बताइए। फिर मैं यहाँ फिल्टर में जाके सारा ऐड कर दूंगा। ये ऐड करने के बाद क्लोज थ्रेशोल्ड को आगे पीछे करके आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। फिर लगाना एक लिमिटर लगाने के बाद ये इसको रिलीज को 107 कर देना है। फिर एक नॉइज सप्रेशन लगाने के बाद आपकी वॉइस जो है पूरी तरह से सही हो जाएगा, कोई भी हिचिंग साउंड नहीं आएगा। अगर आपको इस वीडियो को अच्छा लगा तो चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।